अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज हमारे पास फ़ोन है टेक्नो का और मॉडल नंबर है PVR4LC7 और इसमें मसला आ रहा है हमारा जो स्पीकर होता है। इसमें दो स्पीकर होते हैं, एक नीचे होता है एक ऊपर और दोनों में चर चर की आवाज़ आ रही है। ठीक है, तो यहाँ पे मैं आपको एक दफ़ा इसके चेक करवा देता हूँ साउंड क्वालिटी कैसी है। इस तरह की आवाज़ इसमें आ रही है और चर चर की आवाज़ आपको सुनाई दे रही है। यहाँ पे इस तरह की आवाज़ आ रही है। ठीक है, तो इसका अक्सर टेक्नो इन्फिनिक्स में ये मसला आ जाता है और इसका आप सिर्फ इस वीडियो को देख के सिर्फ यही मॉडल नहीं बल्कि और भी जितने भी टेक्नो इन्फिनिक्स के मॉडल आ रहे हैं आप उनको रिपेयर कर पाएंगे। वीडियो को आपने मुकम्मल देखना है और इसमें आपको डिटेल बताते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले ये मॉडल हमारे पास टेक्नो का है और इसमें आईसी जो है वो मीडियाटेक का लगा हुआ है। जैसा कि आप यहाँ पे देखें तो सीपीयू इसका जो है मीडियाटेक का है, तो पावर और बाकी चीज़ें भी मीडियाटेक की होंगी। ठीक है, तो इनमें जो हमारा आईसी होता है वो यहाँ पे आप देखें ज़्यादातर ये सिंगल स्पीकर जो होते हैं ऊपर जिनका स्पीकर होता है उसमें मसला आता है, लेकिन काफ़ी जो मॉडल हैं जिनके नीचे भी स्पीकर होता है उनका भी मसला आ जाता है। ठीक है, तो इसका आप सॉल्यूशन कैसे कर सकते हैं ये आपको मुकम्मल तरीक़ाकार बताते हैं। वीडियो को मुकम्मल देखना है। ठीक है, तो सबसे पहले तो अगर हमारी इसकी किसी भी सेक्शन में मसला होता हमारे सीपीयू में या हमारे पावर आईसी में या हमारे ऑडियो कोडेक आईसी में, तो हमारा साउंड ही नहीं बन रहा था। ठीक है, या अगर स्पीकर का इशू होता तो फिर भी हमारा इस तरह की आवाज़ नहीं आती। ठीक है, तो ये इनमें मसला कैसे आता है? मसला आता है हमारा जब हम इसका पैनल वगैरह चेंज करते हैं। चेंज करने से ये मसला आ जाता है और ये मसला आता क्यों? क्योंकि हमारी सीपीयू भी ओके है, पावर भी ओके है और ऑडियो कोडेक भी ओके है। ठीक है, यानी कि हमारी ऑडियो आईसी जो है वो भी ओके है और फिर भी ये मसला क्यों आता है और ये किस लाइन से आता है ये मुकम्मल तरीक़ाकार इस वीडियो में आपको बताते हैं। तो आपके पास कोई भी फ़ोन हो, आपने सबसे पहले उसकी यहाँ पे आपको ज़रा करीब से दिखाते हैं और वीडियो को आपने मुकम्मल देख लेना है। ये टेक्नो इन्फिनिक्स के ज़्यादातर मॉडलों में यही आईसी यूज़ होती है। तो अगर आईसी कोई भी हो, पावर आईसी मीडियाटेक का कोई भी हो, इसमें जो पावर आईसी लगा है वो भी आपको दिखाते हैं और यहाँ पे इसका कोडेक आईसी जो है यहाँ पे ये लगा हुआ है। ठीक है, ये भी आपको दिखाने की कोशिश करते हैं और यहाँ पे हम बोर्नी ओपन कर लेते हैं। आपके पास कोई भी मॉडल हो तो यहाँ पे हमारे पास PVR4 है और इसका मॉडल नंबर है LC7 और यहाँ पे अगर आपके पास कोई और मोबाइल हो जिसका इसका आप देख सकते हैं लेआउट और स्कीमेटिक्स नहीं है, लेकिन सिर्फ हार्डवेयर नहीं है और ना ही बिट मैप है। ठीक है, तो यहाँ पे इसका स्कीमेटिक्स है, लेआउट है, तो यहाँ पे हमें तो यही चाहिए होता है क्योंकि ये ज़्यादातर हमारे जो हार्डवेयर सॉल्यूशन है उसमें ये लाइनें मेंशन नहीं की जाती। तो यहाँ पे सबसे पहले हमने देखनी होती है हमारी पावर आईसी। पावर आईसी हमारे पास लगी हुई है, ये आप देख सकते हैं 6357 CRB और इसमें हमने हमारा ऑडियो सेक्शन जो है पावर आईसी में वो ओपन करना होता है। पावर आईसी के अंदर जो हमारा ऑडियो सेक्शन है उससे एक लाइन आती है हमारी, यहाँ पे आपको दिखाते हैं ये ऑडियो रेफरेंस की REFM। ठीक है, ये हमारी लाइन आती है और इसका जो पिन नंबर है वो H3 है। तो हम पावर आईसी में अगर देखें तो H3 है और इसकी लाइन में हमें एक कैपेसिटर मिलता है। एक कैपेसिटर का कोड हम कॉपी करके जैसे ही यहाँ पे पेस्ट करते हैं तो ये हमारा कैपेसिटर ये लगा हुआ है। ठीक है, और इसमें एक रजिस्टर भी आगे लगा होता है। यहाँ पे हम अगर क्लिक करके नेक्स्ट करेंगे तो इस लाइन में एक रजिस्टर भी लगा होता है। तो यहाँ पे आप देखें तो ये रजिस्टर यूज़ हुआ है
रजिस्टर का कोड कॉपी करते हैं और यहाँ पे आके पेस्ट करते हैं। यहाँ पे आके पेस्ट किया, नेक्स्ट किया, और इसके ऊपर ही एक रजिस्टर लगा हुआ है। यह रजिस्टर एक इसकी साइड जो है हमारे आईसी में जाती है और एक हमारे नीचे सब बोर्ड पे चली जाती है कनेक्टर से होते हुए। ये लाइन होती है हमारे हैंड फ्री में हो जाती है, और ये ऑडियो जो हमारा जब हम हैंड फ्री लगाते हैं तो रेडियो हमारा ऑन होता है, उसकी लाइन होती है, ठीक है। तो इसको आपने फॉलो करना है। ये लाइन जो है आपको, ये कैपेसिटर है और ये रजिस्टर है, ये रजिस्टर के इस तरफ आपको जब हमारा पैनल लगा हो तो ये ग्राउंड बताना चाहिए। अगर ये ग्राउंड नहीं शो हो रहा तो हमारा ये शोर आएगा फिर, ठीक है। तो अभी आपने पैनल लगा के यहाँ पे चेक करना है, अगर तो ग्राउंड है तो फिर आपका ओके होगा। अगर आप पैनल निकाल के यहाँ पे रीडिंग चेक करेंगे तो हमारी ये रीडिंग जो है वो ग्राउंड नहीं होनी चाहिए, ठीक है। तो इसका हमने सिंपल क्या करना है, यहाँ से एक जंपर उठाना है रजिस्टर के इस तरफ से और यहाँ पे ग्राउंड पे लगा देना। आपके पास इस तरह का कोई भी मॉडल आए तो आपने इस लाइन को फॉलो करना है, ठीक है। इसका बिट मैप नहीं है, नहीं तो आपको बिट मैप में दिखाता। ये हमारी आईसी है, ये रजिस्टर है, इसको आपने यहाँ पे ग्राउंड कर देना है और आपका मसला हल हो जाएगा। ठीक हो गया। तो ये मुकम्मल तफसील है। चले आप देखें, यहाँ पे हम इसका जंपर जो है वो लगाते हैं और मोबाइल का जो आईसी है वो भी आपको एक दफ़ा दिखा देते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे हमारा ये आईसी लगा हुआ है और यहाँ पे रीडिंग जो है वो भी आपको चेक करवाते हैं, ठीक है। बैटरी के बगैर आपने रीडिंग चेक करनी है, बैटरी निकाल दी और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये कैपेसिटर लगा, कैपेसिटर के साथ ये रजिस्टर है। इस रजिस्टर पे हमने वैल्यू चेक करनी है, ठीक है। तो यहाँ पे मीटर को हम डाइवर्ट मोड पे सेट करते हैं और रीडिंग चेक करते हैं, ठीक है। मीटर को डाइवर्ट मोड पे सेट करना है हमने और यहाँ पे एक प्रॉप को ग्राउंड करना है। ग्राउंड करने के बाद हमने इस रजिस्टर पे वैल्यू चेक करनी है। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे रीडिंग जो है हमारी वो शो हो रही है, तकरीबन 1900 या 1000 हमारी रीडिंग शो हो रही है। 800 भी शो हो सकती है। तो ये रीडिंग अगर आएगी तो हमारा फिर ये मसला ज़रूर आएगा, क्योंकि ये पैनल में इशू होता है। जो कंपनी पैनल डालती है उसमें ये चीज़ें उन्होंने डिज़ाइन की होती हैं। जो हम पैनल लगाते हैं वो यूनिवर्सल पैनल होते हैं, उसमें ये इशू आ जाता है, ठीक है, पैनल चेंज करने के बाद। तो अब हमने यहाँ पे अगर पैनल निकाल दें तो फिर भी वही रीडिंग आएगी। तो हमने अब सिंपल क्या करना है, यहाँ पे एक जंपर कर देना है ग्राउंड के साथ। तो ग्राउंड के साथ जंपर लगा के फिर इसकी जो चेक करते हैं कि हमारा मसला आ रहा था वो ओके हुआ या नहीं। ठीक हो गया। यहाँ पे हमारा जो जंपर है वो हमने ग्राउंड के साथ अटैच कर दिया है और ये आप देख सकते हैं ये ग्राउंड के साथ अटैच कर दिया है। और उसके बाद हम इस फ़ोन को ऑन करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हम इसका स्पीकर को अटैच कर लेते हैं और मोबाइल फ़ोन को करते हैं ऑन। अगर आप वीडियो को मुकम्मल देख लेते हैं और आप इस वीडियो को समझ लेते हैं तो आपके पास इस तरह का कोई भी फ़ोन आए तो आप उसको रिपेयर कर लेंगे, ठीक है। तो वीडियो को अगर आपने दोबारा एक दफ़ा देख लिया तो आप इसको समझ जाएंगे इस लाइन को, और आपने इस लाइन को फॉलो करना है जब भी आपके पास कोई भी मॉडल आए और उसमें ये 6357 CRV या MRV लगा हो, क्योंकि हमारा पावर वही होगा तो फिर हमारा बाकी सिस्टम जो है वो भी ये ऐसे ही काम करेगा। अगर पावर हमारा चेंज होगा तो फिर उसकी लाइन भी चेंज होगी, ठीक है। ज़्यादातर हमारे मीडियाटेक के फ़ोन में यही आईसी यूज़ होता है, ओप्पो, वीवो, टेक्नो, इन्फिनिक्स में। और यहाँ पे सेटिंग ओपन करते हैं, हमारा फ़ोन जो है वो ऑन हो चुका है। अभी आपको चेक करवाते हैं, ठीक है। तो चेक करें ज़रा। तो आप देख सकते हैं ये हमारा स्पीकर की आवाज़ भी बढ़ गई है और ओके आ रही है। ये थोड़ा सा इसलिए यहाँ पे इसका पर्दा नहीं लगा हुआ, जिसकी वजह से स्पीकर थोड़ा सा, बाकी ओके हो चुका है। हमारा मसला जो आ रहा था, हमारा जो भी मसला आ रहा था वो ओके हो चुका है। इस तरह से आप किसी भी फ़ोन को रिपेयर कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं आपको
हमारी वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट भी कर दें। तो अल्लाह हाफिज़।